नमस्ते दोस्तों। अगर आप रेलवे एनटीपीसी या एसएससी सीजीएल या सीएचएसएल या अन्य कोई कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम जहां पे टाइपिंग टेस्ट होता है और आप टाइपिंग सीखने के लिए एक सस्ते कीबोर्ड के तलाश में हैं, तो फ्लिपकार्ट से एक सस्ते कीबोर्ड को हम खरीदे हैं। इसका अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं। देखते हैं, अगर प्रोडक्ट बढ़िया रहा तो आपको रिकमेंड करेंगे और अगर प्रोडक्ट बढ़िया नहीं रहा तो आपको रिकमेंड नहीं करेंगे, क्योंकि ये हमारा 2020 में प्रोडोट का कीबोर्ड लिए थे जो टूटने से मतलब नीचे गिर जाने से ख़राब हो गया था। तो मुझे नया कीबोर्ड लेना था, तो इसको लिए हैं। देखते हैं कैसा है, अनबॉक्सिंग करते हैं। अगर बढ़िया रहा तो आपको रिकमेंड करेंगे, नहीं रहा तो रिकमेंड नहीं करेंगे। ठीक है, तो चलिए अनबॉक्सिंग करते हैं। चलो, तो दोस्तों कुछ इस प्रकार है ये। अब इसको हम कंप्यूटर पे टाइप करेंगे ना, तो फिर आपको दिखाएंगे कि इसका कैसा अनुभव है। ठीक है, इसके अंदर में कुछ नहीं है, ऐसा है ये फ्लिपकार्ट का वो है। और यहाँ पे इसका प्राइस वगैरह लिखा हुआ है। अप्रैल 2025 में बना है, 699 रुपये दाम है, लेकिन इतना लगा नहीं है। रेट आपको बाद में बताएंगे, ठीक है, मतलब वीडियो के लास्ट में। ये इसका बस दो ही चीज़ था। अब इसको कंप्यूटर पे टाइप करके देखते हैं कैसा अनुभव मेरा है, फिर बताते हैं आपको। ठीक है, चलिए। तो दोस्तों कंप्यूटर स्क्रीन पे आपको कुछ टेक्स्ट लिखा हुआ दिख रहा होगा। अब इसको देखते हैं टाइपिंग करके कि कैसा अनुभव इस कीबोर्ड पे आता है। पुराने वाले कीबोर्ड, इसका अनुभव, इस कीबोर्ड का अनुभव तो बहुत अच्छा था, लेकिन अब देखते हैं इसका अनुभव कैसा आता है। लिखने में थोड़ा छोटा सा लगता है, और ये जो बटन इसका है ना ये ऊपर ऊपर है, ऐसे पूरा नीचे तक सटा हुआ नहीं है। ये वाला दिखाते हैं ज़रा। ये जो है ना, देखिए कैसे दिख रहा है ऐसे। अब अनुभव देखते हैं कैसा इसमें लिख के लगता है, टाइप करके लगता है। तो यहाँ पे कुछ टेक्स्ट लिखते हैं, चलिए। दोस्तों टाइप करने में तो ठीक ही लग रहा है, लेकिन जो पुराने वाले कीबोर्ड हैं उससे थोड़ा सा इसमें दबाने में बटन अजीब टाइप का लग रहा है। पता नहीं ये नया है इसलिए, उसमें हाथ मेरा बैठा हुआ था इसलिए हो सकता है इसमें थोड़ा अजीब लग रहा हो, लेकिन ओवरऑल बढ़िया एक्सपीरियंस नहीं है, थोड़ा सा डाउन लगता है। और रेट इसका दोस्तों कितना है, 258 रुपये। लिंक डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, देख लीजिएगा आप लोग कैसा रिव्यू है। थोड़ा अनुभव है ना, उतना अच्छा नहीं लगता है, थोड़ा छोटा लगता है ये देखिए टाइप किए हुए हैं यहाँ पे। तो आप लोग देख सकते हैं दोस्तों, थोड़ा सा ये जो बटन इसका है उतना अच्छा नहीं नज़र आ रहा हमको। इसको रिटर्न कर देंगे लगता है। तो आप लोग को अगर समझ में आएगा तो ले लीजिएगा, और ना समझ में आए तो छोड़ दीजिएगा। फिर दूसरा कीबोर्ड लेंगे तो उसका रिव्यू करेंगे। मुझे समझ में नहीं आ रहा है दोस्तों। ठीक है, चलिए बाय।